अरे ये कौन रो रहा है? अरे अट्टू तुम्हें क्या हो गया है? तुम क्यों रो रहे हो? मेरा दोस्त बट्टू नहीं मिल रहा है। बट्टू नहीं मिल रहा है? कहाँ चला गया है? पता नहीं कहाँ चला गया है। चलो चलो हम चल करके बट्टू को ढूंढते हैं। चलो चलो हम तुम्हें जो है डंपर में बिठा के ले चलते हैं और बट्टू को ढूंढ के लाते हैं। ओके। और ये देखो हमारा बड़ा वाला डंपर आ गया हमारा। वाह चलो चलो अट्टू तुम इसमें बैठ जाओ। चलो चलो रो मत, हम जल्दी से बट्टू को ढूंढ के लाते हैं। इसमें आराम से बैठ जाओ। चलो चलो ढूंढने चलते हैं। ओ ये देखो आ गई। ओ बट्टू को तो शेर ने पकड़ रखा हुआ है, बड़े वाले शेर ने। ओ इसकी मुंडी भी गायब है। चलो चलो इसको मारने के लिए कोई हथियार लेकर के आते हैं। चलो चलो ढूंढते हैं हथियार कहाँ पर है। ओ ये देखो यहाँ पर गन पड़ी हुई है हमारी बिल्ली के पास। बिल्ली मौसी क्या हम गन ले जाएं? म्याऊ। ओके ओके हम तुम्हारी गन वापस कर देंगे तुम्हें जल्दी। म्याऊ। ओके ले जाओ। ओ थैंक यू सो मच। चलो चलो ले चलते हैं और लॉयन को मार गिराते हैं। लॉयन बट्टू को छोड़ दो। छोड़ दो जल्दी से। ढिचकियाओ ढिचकियाओ ढिचकियां। ओ वाओ तुम तो गिर गए। चलो चलो गन को बिल्ली मौसी को वापस दे करके आते हैं। ये लो बिल्ली मौसी अपनी गन वापस ले लो। ओके चलो चलो बट्टू को सीधा करते हैं। ओ ये क्या? इसकी तो मुंडी गायब हो गई। इसकी मुंडी किसने ले गया? और वो कौन लेकर चला गया इसकी मुंडी को? शेर तो यहाँ पर पड़ा हुआ है और मुंडी तो इसके पास है नहीं। चलो चलो बट्टू की मुंडी को ढूंढ के आते हैं। चलो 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 चलो। ओ ये देखो ये कौन सा जानवर है? इतना बड़ा जानवर। ओ ये तो हाथी है। ओ बट्टू की मुंडी तो इसकी सूंड में फंसी हुई है। अरे बाबा कैसे इसको मार गिराएंगे। चलो चलो बट्टू की मुंडी वापस लाने के लिए किसी बड़ी चीज को लेकर के आते हैं और हाथी को मरवाते हैं उससे। चलो चलो जल्दी करो। ये देखो हमारी बड़ी वाली जेसीबी। चलो चलो जेसीबी की हेल्प से हम जो है हाथी को मार गिराएंगे और बट्टू की मुंडी को वापस लेकर आएंगे। चलो जेसीबी हाथी को गिरा दो जा करके। चलो चलो तुम बहुत अच्छी जेसीबी हो, बहुत काम करती। जूम हाथी बट्टू की मुंडी को वापस कर दो। जूम ये वाह हाथी तो गिर गया। चलो चलो बट्टू की मुंडी को उठाते हैं। ओ वाओ ये देखो इसकी सूंड में फंसी हुई थी मुंडी। चलो चलो मुंडी को लेकर के आते हैं और बट्टू की मुंडी को लगाते हैं। ओ वाओ ये देखो बट्टू की मुंडी जुड़ गई। बट्टू कितना सुंदर लग रहा है। ओ वाओ तुम कितना अच्छा स्माइल करते हो। चलो चलो हम तुम्हें अट्टू के पास छोड़ करके आते हैं। अट्टू बहुत रो रहा है। और ये देखो अट्टू बट्टू साथ में बैठ जाओ। तुम दोनों कितने प्यारे लग रहे हो। यहीं पर बैठो। चलो चलो आगे देखते हैं। और ये देखो हाथी तो यहाँ गिरा पड़ा हुआ है। चलो पहले से सीधा कर देते हैं और तुम घास खाओ यहाँ पर। वाह वेरी नाइस। चलो चलो आगे देखते हैं। और ये देखो हमारी बड़ी वाली सुपर बाइक यहाँ पर क्या कर रही है? अरे ये देखो पुल के पास क्या कर रही, लगता है एक्सीडेंट हो गया, इसको उतारना पड़ेगा। जूम चलो चलो सुपर बाइक यहाँ पर तुम आ जाओ किनारे, हाथी के पास सो जाओ। ओ ये क्या है? ओ वाह कितनी बड़ी चोंच है ये कौन सा इतना बड़ा पक्षी है? चलो चलो इसे बाहर निकालते हैं। वाह इतना बड़ा पक्षी। और ये देखो ये तो सारस है, कितना सुंदर है। इसकी चोंच कितनी सुंदर है, रेड कलर की। ओ ये बोलता भी है। वाह वेरी नाइस। दोस्तों फटाफट चैनल को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए फटाफट जल्दी जल्दी। चलो चलो इसे यहाँ पर रख देते हैं। ओ वाह ये देखो हमारी बड़ी वाली ट्रेन, इसके पहिए ओ तो उलटी पड़ी हुई है। चलो चलो इसे भी सीधा करते हैं। ओ चलो इसको ये सीधी नहीं हो रही। चलो चलो हाथी को लेकर के आते हैं और उससे सीधा करवाते हैं। चलो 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 हाथी तुम्हारी हमें हेल्प चाहिए, हमें इस ट्रेन को सीधा करना है। चलो चलो अपनी सूंड से इसे सीधा कर दो। वाओ ओ वाओ तुमने बहुत जल्दी सीधा कर दिया। वाओ हाथी तुम्हें कितनी ताकत है। वाओ वेरी नाइस। चलो चलो तुम यहाँ पर खड़ी हो जाओ। वाओ ये देखो हमारी बड़ी वाली ट्रेन। चलो चलो इसे चलाकर यहाँ रख देते हैं। ओ वाह ओ ये क्या है? ये तो किसी का घर लग रहा है। और ये देखो कितनी बड़ी इसमें किवाड़ लगी हुई है। ये देखो वाह इसका गेट कितना सुंदर। चलो चलो देखते हैं इसके अंदर कौन है। ओ वाह ये देखो कौन है इसके अंदर? अरे डॉगी। वाह कितना प्यारा
डॉगी, ये कितनी गर्दन अच्छी हिला रहा है, ये देखो। वाह, हेलो हेलो। चलो चलो तुम्हें अंदर ही रख देते हैं, तुम अंदर चले जाओ। वाह, तो इसे बंद कर दिया हमने, आगे देखते हैं। ओ ओ ओ, ये क्या हो गया है? ये हमारा हेलीकॉप्टर। अरे ये किसको दबा दिया हुआ है, ये कौन है? चलो चलो इसे पहले हेलीकॉप्टर को हटाते हैं। ये देखो मिट्टी के अंदर कौन है? ओ नो, हमारा छोटा बेबी। ओए बाबा, इसके ऊपर तो हेलीकॉप्टर चढ़ गया है। ओ, इसको तो बहुत चोट आई है। चलो चलो हम बेबी को जो है इसके घर के पास छोड़ के आते हैं। डॉगी अंदर है, इसकी देखभाल करेगा, तुम बेबी यहीं पर रहो, ओके, कहीं मत जाना। ओ नो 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 नो, हमारी मेट्रो ट्रेन के ऊपर ये क्या हो गया है? ये तो है, अरे वो ट्रैक्टर चढ़ गया है। ओ देखो नीचे छोटी वाली सुपर बाइक भी है। ओ, ये सब तो हमारे मेट्रो ट्रेन को चलने ही नहीं देंगी। चलो चलो इन्हें पहले साइड में करते हैं, किनारे कर देते हैं। चलो चलो किसी की हेल्प लेकर के आते हैं। ओ ये देखो देखो देखो, हाथी आ गया। हाथी हाथी हाथी, हमारी एक और हेल्प कर दो प्लीज प्लीज प्लीज, ट्रैक्टर को हटा दो जल्दी से, हमारी मेट्रो ट्रेन रुक गई है। चलो चलो इसे धक्का दे दो। वाओ, ओ वाह हाथी, वाह तुमने तो ट्रैक्टर को किनारे कर दिया, वाह। चलो चलो इस बाइक को भी हटा दो। वाह वाह, वेरी नाइस। चलो चलो हाथी तुम यहीं पर खड़ी हो जाओ। वाह, और ये देखो फ्रूट्स रखे हुए हैं, कितने अच्छे अच्छे फ्रूट्स हैं यहाँ पर। चलो चलो फ्रूट्स को उठाते हैं और हाथी को खिलाते हैं। आज हाथी ने बहुत मेहनत की है। वाह, ये देखो इतना सुंदर फ्रूट्स है, ये लो हाथी तुम इसे खा लो। वाह वेरी नाइस, स्ट्रॉबेरी भी ले चलते हैं। ये लो हाथी, इसे आराम से बैठ कर खाओ। दोस्तों फटाफट जो है लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जल्दी जल्दी। और वाह, ये देखो हमारी मेट्रो ट्रेन फ्री हो गई है। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू सो मच।